मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। मित्रों आजकल सर्दी का मौसम है। आप देखेंगे अपने आसपास बहुत सारे लोगों को कि वो सर्दी से परेशान हैं। उन्हें कफ की शिकायत है, खांसी हो रही है, उन्हें जुकाम हो रहा है, उन्हें बीमार पड़ रहे हैं लोग। ऐसे में लोग एलोपैथिक दवाई खाते हैं, कफ सिरप लेते हैं, जो कि बहुत सारे मायनों में हानिकारक भी है। जबकि हमारे वेदों में, शास्त्रों में, आयुर्वेद में सर्दी को मिटाने का एक से एक नुस्खा उपलब्ध है, लेकिन हम अपनी संस्कृति को भूलते जा रहे हैं और विदेशी संस्कृति को अपनाते जा रहे हैं। जबकि उन सब का सटीक इलाज हमारे यहाँ ही उपलब्ध है। वो जो भी दवाई हम खरीद के लाते हैं उसमें अपना पैसा बर्बाद करते हैं। उससे अच्छा हम अपने घर पे ही उपलब्ध चीजों से ऐसी दवाई बना सकते हैं जिसे बच्चे भी बड़े ही चाव से खाएं। सर्दी, खांसी, कफ का रामबाण इलाज मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ, जो कि बनाना बहुत ही आसान है। घर पे आप बनाएं और ये सारी चीजें आपके घर पे उपलब्ध होंगी। इनके लिए आपको 3 चीजों की जो आवश्यकता है, एक अदरक, दूसरा गुड़ और तीसरा देसी घी। इन 3 चीजों से हम ऐसा एक आयुर्वेदिक दवाई बनाएंगे जो कि कफ के लिए, सर्दी के लिए, जुकाम के लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। साथ ही इसका स्वाद इतना अच्छा होता है कि बच्चे भी इसे चॉकलेट की तरह चाव से खाते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, बराबर मात्रा में अदरक और गुड़ लेना है। अगर आपको मीठा ज्यादा पसंद होता है तो गुड़ की मात्रा आप ज्यादा भी रख सकते हैं। और 1 चम्मच आपको देसी घी लेना है। सबसे पहले कढ़ाई में 1 चम्मच देसी घी डाल दें और अदरक को कूट के देसी घी गर्म होने पे उसमें भून लें। जब अदरक का कलर चेंज हो जाए तो उसमें गुड़ डाल दें और गुड़ को पूरा पिघलने दें। जब गुड़ अच्छे से पिघल जाए, उसमें से एक अच्छी खुशबू आने लगे, तो कम आंच पे ही रखना है आपको इस समय चूल्हे को, और गुड़ को जलने नहीं देना है। थोड़ा देर गुड़ रहने के बाद जब गुड़ का कलर चेंज हो जाता है, गुड़ से अच्छी खुशबू आने लगती है, तब तक इसे चलाते रहें और इसके बाद गैस को बंद कर दें। जब इसका तापमान थोड़ा नॉर्मल हो जाए तो इसे आप खा सकते हैं, अपने बच्चों को भी खिला सकते हैं। इसे आप खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद कभी भी ले। दिन में 2 से 3 बार आपको लेना है। आप देखेंगे 1 से 2 दिन में आपको कैसी भी सर्दी है, कैसी भी खांसी है, कैसा भी जुकाम है, इससे आपको निश्चित तौर पे राहत मिलेगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इससे संबंधित अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं तो हमारे कमेंट में हमसे जरूर पूछें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।